नमस्कार दोस्तों, क्या हाल है आप सभी के। आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके लैपटॉप के अंदर साउंड नहीं आता और यहाँ पर जो आप देख सकते हो साउंड की जगह पर दोस्तों रेड कलर का आपको क्रॉस दिखता है, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इसका सॉल्यूशन मैं आपको बताता हूँ करना क्या होगा। दोस्तों ये जो प्रॉब्लम आती है ना, वो मैं आपको बता देता हूँ, अपडेट की वजह से आती है। अगर आपका लैपटॉप प्रॉपर अपडेट नहीं है तो हो सकता है आपको ये प्रॉब्लम देखने के लिए मिल सकती है। या फिर दोस्तों अगर आप इसको मैनुअली ठीक करना चाहते हो तो आपको अपने लैपटॉप के अंदर जो ऑडियो का ड्राइवर होता है वो इंस्टॉल करना होता है। तो दोस्तों उसके लिए वीडियो को पूरी लास्ट तक देखना, मैं बताता हूँ करना क्या होगा। दोस्तों उसके लिए ना आपको वाईफाई प्रॉपर कनेक्टेड चाहिए, क्योंकि दोस्तों नेट से ही होगा जो भी होगा। उसके बाद दोस्तों आपको ना यहाँ पर अपना सर्च बार में जाना है और इसमें टाइप करना है सिस्टम इन्फॉर्मेशन। अब दोस्तों सिस्टम इन्फॉर्मेशन आप जब टाइप करोगे तो आपके सामने जो आपके लैपटॉप की डिटेल होती है वो आ जाती है। यहाँ पर दोस्तों एक सिस्टम मॉडल लिखा होगा, उसके सामने जो भी आपका मॉडल नंबर होता है वो आ जाता है। तो दोस्तों आपको इसको या तो एज इट इज़ Ctrl+C से इसको यहाँ से कॉपी कर लेना भाई। अब दोस्तों ये यहाँ से कॉपी हो चुका है। अब करना क्या है, इसको क्लोज़ करने के बाद आपको अपना कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है, गूगल क्रोम हो या माइक्रोसॉफ्ट। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आपके पास कोई लिनोवो का लैपटॉप है, एचपी का लैपटॉप है, कोई भी लैपटॉप है, सभी में सेम प्रोसेस ही होता है। अब दोस्तों यहाँ पर इसको सिंपली आपको पेस्ट कर देना है। और दोस्तों जो सिस्टम मॉडल होता है ना, उसको आप यहाँ से हटा देना और यहाँ पर लिख देना ड्राइवर, उसके बाद एंटर कर देना है। अब दोस्तों यहाँ से जो फर्स्ट वाली साइट होती है ना, ये वाली आप देख सकते हो, ये इसकी ओरिजिनल वेबसाइट है डेल वाली, www.dell.com। और आपको इस पर क्लिक कर देना है। हो सकता है लेनोवो का लैपटॉप होगा तो लेनोवो की होगी वो साइट, या एचपी की होगी फर्स्ट वाली, वो चीज़ आप देख लेना। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाता है। अब दोस्तों आपको ना यहाँ पर एक चीज़ मिलेगी, ड्राइवर्स और डाउनलोड्स, आपको इसी पे रहना है। और उसके बाद यहाँ पर कहीं ना कहीं दोस्तों आपको कुछ ना कुछ ऑप्शन मिलेगा। जैसे यहाँ पर एक एक्सपेंड का ऑप्शन है, तो मैं एक्सपेंड कर देता हूँ। उसके बाद आपको विंडो सेलेक्ट कर लेनी है, उसके बाद कैटेगरी ऑल पर कर देना। और यहाँ पर आप नीचे देखोगे तो दोस्तों आपके सामने काफ़ी सारे ड्राइवर्स आ जाएंगे आपके जो लैपटॉप होता है उसके। आपको इसमें देखना ये है कि दोस्तों आपको ऑडियो ड्राइवर देखना होगा। अब मैं यहाँ पर आपको देख के बताता हूँ कि ऑडियो ड्राइवर कौन सा है। अगर दोस्तों यहाँ तक नहीं आता तो कहीं ना कहीं आपको शो मोर या शो ऑल करके कोई बटन मिलेगा, आप उस पर जाके क्लिक कर दोगे तो वहाँ से और सारे ड्राइवर्स आ जाएंगे। यहाँ पर देख सकते हो टच पैड ड्राइवर्स वगैरह, मतलब दोस्तों सारे आपको ड्राइवर्स यहाँ से मिल जाते हैं। बस थोड़ा यहाँ पे एक चीज़ देखते रहे ना, ये देखो दोस्तों एक USB ऑडियो लेगेसी ड्राइवर, इसको ही हमको डाउनलोड करना है। अब जैसे ही देखोगे इसके राइट साइड में डाउनलोड का बटन है, सिंपली आपको डाउनलोड पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर हमारी जो फाइल है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुकी है। अब दोस्तों ये डाउनलोड हो जाएगी, इसको फाइल ओपन करने के बाद आपको इसको सिंपली रन करा देना है। अब जैसे ही दोस्तों ये रन होगी उसके बाद ये थोड़ा सा टाइम लेती है प्रोसेसिंग में। यहाँ पर दोस्तों यस कर देना है आपको। ये दोस्तों एक ड्राइवर है, जो कि ड्राइवर सारे जितने भी होते हैं वो आपके हार्डवेयर को रन करवाते हैं। उसके बाद दोस्तों इंस्टॉल पर क्लिक करना है आपको। किसी ड्राइवर में दोस्तों आप देखना, अगर लेनोवो या एचपी का है तो कहीं कहीं आपको ना आई एक्सेप्ट एग्री ऐसा करके कुछ पॉइंट्स वगैरह मिलेंगे। ज़्यादा वो नहीं होता, आपको आई एग्री करना होता है, आई एक्सेप्ट करना होता है, उस पर क्लिक करके नेक्स्ट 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 कर देना, आपका ड्राइवर्स इंस्टॉल्ड हो जाता है। बहुत ज़्यादा वो नहीं होती इसमें। तो दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर जो ड्राइवर है वो इंस्टॉल हो रहा है। और रियल टेक दोस्तों एक कंपनी है जो कि ऑडियो ड्राइवर भी बनाती है और ग्राफिक्स ड्राइवर भी बनाती है, मतलब काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर्स वगैरह में ये डील करती है। तो दोस्तों ये चीज़ आप देख लेना, जब भी आप ड्राइवर्स कोई डाउनलोड करो तो आप यहाँ से चेक कर सकते हो।
दूसरा ऑप्शन दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ जब तक ये डाउनलोड हो रहा है। आपको स्टार्ट बटन पर जाना है और सेटिंग्स के अंदर जाना है, और दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा अपडेट एंड सिक्योरिटी। अब दोस्तों यहाँ पर आपको ना एक चीज़ देखनी है, विंडोज़ अपडेट। जो भी दोस्तों आपके सिस्टम में कोई सॉफ्टवेयर मिसिंग है या कोई ड्राइवर मिसिंग है, वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा और आप उसको यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो और इंस्टॉल कर सकते हो। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये थोड़ा सा टाइम ले रहा है, अभी देख लेते हैं दोस्तों। अगर दोस्तों आपकी विंडोज़ प्रॉपर अपडेटेड रहेगी तो ये जो प्रॉब्लम्स आती हैं ना कि टच पैड नहीं चलना, यूएसबी ऑडियो नहीं चलना, या फिर जो भी प्रॉब्लम्स आती है कीबोर्ड अच्छा नहीं चलना, कैमरा वर्क नहीं करना, ये सारी आपकी विंडोज़ की वजह से आती हैं। तो आप इनको अपडेट करके ही रखना। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो योर डिवाइस इज़ मिसिंग इम्पोर्टेंट अपडेट। अब दोस्तों यहाँ पर एक फ़ाइल आई हुई है, हम अगर इसको अभी रीस्टार्ट कर देंगे तो दोस्तों ये जो साउंड वाला ड्राइवर है ना, ये ऑटोमेटिक अपडेट हो जाएगा। वैसे दोस्तों यहाँ पर हो चुका है, ये कह रहा है कि रीस्टार्ट करना होगा, तो एक बार रीस्टार्ट कर लेते हैं सिस्टम को, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों अगर कोई भी आपके सिस्टम में प्रॉब्लम आती है तो उसका मैनुअली प्रोसीजर यही होता है। कई बार ऐसा होता है कि आपके सिस्टम के अंदर कोई फ़ाइल अच्छे से नहीं खुलती है, पिक्सल्स वगैरह प्रॉब्लम करते हैं, तो दोस्तों वो एक डिस्प्ले का ड्राइवर्स होता है, ग्राफिक का ड्राइवर होता है, तो आप सेम प्रोसेस से वो सारे ड्राइवर्स डाउनलोड कर सकते हो। बाकी दोस्तों अगर कोई आपका डाउट है तो भाई कमेंट सेक्शन में कमेंट भी करके पूछ सकते हो, और वीडियो अच्छी लगे तो भाई लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब। तो दोस्तों अभी अपडेट हो रहा है, मैं वीडियो कट करके आपको फाइनली दिखाता हूँ क्या है। तो दोस्तों फाइनली आप देख सकते हो कि लैपटॉप अपना रीस्टार्ट हो चुका है, और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो कि जो साउंड है वो भी प्रॉपर तरीके से चल चुका है। बाकी दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।